सो व्हाट्स गाइस, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का स्वागत है मेरे नए गेम प्ले वीडियो में। तो आज हम लोग उतरे ओल्ड बेसन, क्योंकि फ्लाइट रूट यहीं से था। तो यहाँ पे हम लोग M164 मिलती, पर यहाँ पे बंदे नहीं मिलते, तो हम लोग सीधा निकलते बंदों की तरफ पुश करने जो रहते पीछे परमोटरी पे। सो देखिएगा क्या होता है फिर। तो फिर इस बंदे को मारने के बाद हम लोग सीधा आगे जाते, क्योंकि मेरे को पता था कि यहाँ पे अभी एक दो बंदे और बचे हैं। और देखना फिर क्या क्या करते हैं हम लोग। तो फिर इस बंदे को नॉक करने के बाद फिर हम लोग समझ जाते कि भाई इसका टीममेट भी यहीं आसपास, और जब पास जाते हैं तो फिर फ्रेंड भी आते हैं। तो मेरे पास लड़ना है कोई गन की और M164 और जबकि उसके पास RM या कोई सी और M4 भी हो सकती है। फिर मैं जल्दी से इसे फिनिश करता हूँ, तभी उसका टीममेट रश कर देगा। देखना क्या यूज़ करता हूँ मैं। और भाई अगर इसके 2 हेडशॉट नहीं करती ना, तो फिर भाई मेरी बेटी बन जाती और फिर मैं अगला मैच खेलता। तो फिर मैं यहाँ से लूटता हूँ, फिर निकलता हूँ आगे की तरफ। और देखना यहाँ पे मेरे को बॉट मिलता है जो M4 चला रहा रहता है, तो फिर इसे मारना पड़ता है। और यहाँ से उठा लेता हूँ मैं M4, जो मैं मिनी 14 से एक्सचेंज कर लेता हूँ। और फिर देखना हम लोग सीधा निकलते हैं ड्रॉप की तरफ, जो मिलता है हम लोग को थर्ड हेल्थ साइड। और फिर भाई दो ड्रॉप किए थे, तो मैं समझ गया था कि यहाँ पे बंदे तो होंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो फिर देखना क्या होता है यहाँ पे। ड्रॉप से मुझे खास कुछ तो मिलता नहीं है, बस लेवल 3 की बेस्ट मिल जाती है। लेवल 3 का बैग मिल जाता है, तो वो उठा के निकल ही रहते। तभी मेरे 98 का स्पॉट मेरी तरफ आते हुए लगता है, पर पड़ता नहीं है। और फिर हम लोग सीधा जो मारा रहता है उसे रेस्ट कर देते उसके ऊपर। और भाई शॉर्ट गन में हमेशा सोचता था बेस्ट है, पर देखना क्या होता है आखिर में मेरे साथ शॉर्ट गन बता रहे हैं। एंजॉय करूँगा। इस बॉट को मारने के बाद हम लोग सीधे निकल जाते हैं गाड़ी लेके बंदों की तरफ। और मेरे को लगा कि बंदे आएंगे, और पर देखिए क्या हुआ था। करने के बाद भाई पीछे से शॉट पड़ते हैं मेरे को ड्रॉप की तरफ से ही। और देखना उससे क्या मारते हैं हम लोग। पहले 2 हेडशॉट मारता हूँ, और फिर अब देखना क्या करते हैं उसके साथ। तो भाई इस बंदे को मारने के बाद हम लोग सीधा निकल जाते ऊपर की तरफ, जहाँ गन साउंड आ रहे थे। और देखना भाई क्या होता है फिर। ये भाई साहब तो भाई अलग ही AWM एकदम स्कोप इनमें करे रहते हैं, अपने स्कोप में ही एकदम मांगने रहते हैं। एकदम सरप्राइज कर दिए थे मैंने। तो फिर मैं समझ गया था भाई कि शॉटगन बेस्ट है, और वो ही
थर्ड पार्टी की। अब देखना पीछे से मेरे बहुत गंदी पड़ रही है। हम लोग सीधा निकल जाएंगे अब छत पे और पूरे दो प्लेयर मेरे ऊपर सीधा रश कर देते हैं और देखना अब क्या मारेंगे। तो फिर इस बंदे को मारने के बाद भाई इसका टीममेट भाई सीधा रश कर देता मेरे ऊपर और भाई इसके टीममेट और मेरी भाई बहुत गंदी फाइट चलती तो एंजॉय। क्लियर कर दिया इजली भी ख़त्म कर दिया। फिर भाई यहाँ पे अब देखिए सिर्फ 3 बंदे बचे रहते हैं मेरे अलावा और क्या इंटेंस होता है। भाई यही मेरी सबसे बड़ी गलती रहती है कि M4 की जगह मैं S168 शॉट गन यूज़ करता हूँ और नहीं तो मैं M4 से भाई जीतने बहुत सारे चांसेस हो जाते हैं। और अब देखना क्या होता है मेरे साथ। एंजॉय। तो M4 होती तो कुछ कर सकता, पर चलो कुछ नहीं। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और घंटे को ऑल पे कर दीजिए। तब तक के लिए गुड डे।